एंड वेलकम बैक टू न्यूट्रिशन आज के वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं कौन से ऐसे कॉमन अर्ली साइंस हैं कैंसर के जो कि पेशेंट के अंदर जाहिर होते हैं लेकिन जब आप उनको इग्नोर करते हैं या फिर उनको अटेंशन नहीं देते तो यही चीजेंटी की तरफ जाती है कैंसर की वीडियो so, नंबर वन अगर हम बात करते हैं दैट इज अनएक्सपेक्टेड वेट लॉस जी हाँ, वजन का अचानक से कम हो जाना जबकि आपने अपनी डाइट में कोई ऐसा चेंज नहीं किया आपकी लाइफ स्टाइल में ऐसी कोई चेंजिंग नहीं है लेकिन उसके बावजूद आपका जो वजन है वो बहुत तेजी से गिर रहा है नंबर टू अगर हम बात करते हैं दैट इज लॉस ऑफ एपिटाइज भूख का ना लगना या फिर जैसे ही आपने खाना शुरू किया है तो आपका जो पेट है वो बड़ा बड़ा सा आपको महसूस हो रहा है और आपको फर्दर डिजायर नहीं है कि आप मजीद खाना खाएं नंबर थर्ड अगर हम बात करते हैं डेट इज़ पेन मीन्स के बॉडी के किसी भी एक हिस्से में मुसलसल दर्द रहना जबकि वहाँ पे कोई इन्फ्लेमेशन नहीं है वहाँ पे कोई वाउंड नहीं है लेकिन उसके बावजूद आपको मुसलसल जो दर्द है उस जगह पे रह रहा है नंबर फोर्थ अगर हम बात करते हैं डेट इज़ फटीक दिन भर आपने कोई ऐसा काम नहीं किया कोई एग्जर्शन वाली एक्टिविटी नहीं है लेकिन उस सब के बावजूद आप अपने आप को थका थका सा महसूस कर रहे हैं और नंबर फाइव अगर हम बात करते हैं और मीन्स कि दिल का मतलाना या बार बार वॉमिट करना ये भी अर्ली जो कैंसर की सिम्टम्स हैं उनमें से हैं तो जी आपने यहाँ पे ना सिर्फ अपने डॉक्टर से कंसर्न करना है बल्कि इसके साथ साथ डाइट में भी आपने ख़ास ख्याल रखना है स्पेशली जितने भी प्रजर्व फूड्स हैं जितने भी हाई शुगरी फूड्स हैं हाई सॉल्टी फूड्स हैं उनको जी आपने टोटली अवॉइड करना है इसके साथ साथ आपने कोशिश ये करनी है आपने डाइट के अंदर ना सिर्फ हेल्दी फैट जैसे कि एवोकैडो ऑयल एक्स्ट्रा वर्जिन ऑलिव ऑयल को रिकमेंड करते हैं इनका इस्तेमाल करना बल्कि इसके साथ साथ फ़्रूट्स एंड वेजिटेबल्स जो हैं उनको जी आपने ऐड करना है नेचुरल फूड सोर्सेज की तरफ आपने आना है और होल ग्रीनस का जी आपने इस्तेमाल करना है इसमें आपकी जितनी भी ब्रेड्स आती हैं आपके राइट्स आते हैं जितने भी सीरियल्स हैं होल ग्रेन से बने उनका जी आप इस्तेमाल करना है और मीट में आपने लीन मीट का इस्तेमाल करना है होप्स so, जब आप इन सब चीज़ों को अपने डाइट के अंदर ऐड करेंगे तो आप बी कैंसर को बीट कर सकते हैं ऑन टाइम थैंक यू सो मच